चंद्रमा और शुक्र के बाद बृहस्पति पृथ्वी के रात्रि आकाश में तीसरी सबसे चमकीली प्राकृतिक वस्तु है और इसे प्रागैतिहासिक काल से देखा जाता रहा है। इसका नाम प्राचीन रोमन धर्म के प्रमुख देवता बृहस्पति के नाम पर रखा गया था। बृहस्पति का प्रतिष्ठित ग्रेट रेड स्पॉट पृथ्वी से भी बड़ा एक विशाल तूफान है जो सैकड़ों वर्षों से भड़का हुआ है। बृहस्पति सूर्य से 5वां ग्रह है और सौर मंडल में सबसे बड़ा है। ये एक गैस दानव है जिसका द्रव्यमान सौर मंडल के अन्य सभी ग्रहों के कुल द्रव्यमान से 2.5 गुना अधिक है और सूर्य के द्रव्यमान के 1000वें हिस्से से थोड़ा कम है। बृहस्पति दर्जनों चंद्रमाओं से घिरा हुआ है। बृहस्पति के भी कई छल्ले हैं, लेकिन शनि के प्रसिद्ध छल्लों के विपरीत बृहस्पति के छल्ले बहुत फीके हैं और बर्फ से नहीं बल्कि धूल से बने हैं।